चिड़िया तो बहुत इंटरेस्टिंग होती है, लेकिन क्या आपको पता है कि वो एक सीरियस बीमारी फैला सकती है? उसका नाम है एवियन इन्फ्लुएंजा। एवियन इन्फ्लुएंजा या बर्ड फ्लू एक वायरस है जो चिड़ियों को बीमार करता है, चाहे वो जंगली हो या पालतू। ये इन्फ्लुएंजा टाइप ए वायरस से होता है और कभी-कभी इंसानों को भी लग सकता है। ये बीमारी पोल्ट्री फार्म में बहुत जल्दी फैल सकती है अगर कोई चिड़िया बीमार है उसके ड्रॉपिंग से या दूषित जगहों से। किसान लोग मॉनिटरिंग, बायोसिक्योरिटी और सफाई से इसे कंट्रोल करते हैं। हेल्थ अथॉरिटीज एवियन इन्फ्लुएंजा पर नजर रखते हैं ताकि इसका प्रकोप और इंसानों में इसका संक्रमण न हो। अगर आपको चिड़ियों के कांटेक्ट में आने के बाद जुकाम जैसे लक्षण दिखें, तो तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। जल्दी इलाज करना बहुत जरूरी है। Mujtaba Traders is dedicated to providing effective cures. For more information, visit www.mujtabatraders.com.